दोस्तों आज तारीख है 5 जनवरी 2024 और दिन है आज जुमातुल मुबारक और इस तरफ से अप्रोच कर रही है कोयटा और पेशावर के दरमियान चलने वाली 39 अब जाफर वज़ीराबाद जंक्शन से जो अलग लाइन होती है सियालकोट वज़ीराबाद ब्रांच लाइन और वज़ीराबाद जंक्शन के फॉर्म सिग्नल है। अप्रोच कर रही है वज़ीराबाद जंक्शन पे कोयटा और पेशावर के दरमियान चलने वाली 39 अब जाफर एक्सप्रेस। पहले आपने देखी 39 अब जाफर एक्सप्रेस और अभी सिग्नल डाउन हुआ है 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस का डिपार्चर हो चुका है वज़ीराबाद जंक्शन से। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज तारीख है 5 जनवरी 2024 और दिन है आज जुमातुल मुबारक का। तो दोस्तों आज मैं मौजूद हूँ वज़ीराबाद जंक्शन की अप साइड पर यानी टूवर्ड्स कराची वाली साइड और इस तरफ से अप्रोच कर रही है कोयटा और पेशावर के दरमियान चलने वाली 39 अब जाफर एक्सप्रेस जो कुछ ही देर में अप्रोच करेगी वज़ीराबाद जंक्शन पे। अभी उसके लिए सिग्नल तो डाउन नहीं हुआ और वो कुछ ही देर में सिग्नल डाउन होगा। तो दोस्तों ये वाली लाइन जो आप देख रहे हैं ये है वज़ीराबाद जंक्शन से जो अलग लाइन होती है सियालकोट वज़ीराबाद ब्रांच लाइन जो सियालकोट जंक्शन तक जाती है। और इस ब्रांच लाइन पर सिर्फ एक ट्रेन ही वर्किंग कर रही है जो कि शाहीन पैसेंजर है। इस तरफ से आएगी 39 अब जाफर एक्सप्रेस। अभी वो गखड़ मंडी से पास थ्रू हो रही है तो वो कुछ ही देर में पहुंचेगी वज़ीराबाद जंक्शन पे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि सिग्नल डाउन हो चुका है वज़ीराबाद जंक्शन का और ये वज़ीराबाद जंक्शन के फॉर्म सिग्नल है। ये सिग्नल डाउन हुआ है 39 अब जाफर एक्सप्रेस के लिए जो इस तरफ से अप्रोच करेगी कुछ ही देर में। तो दोस्तों ये अप्रोच कर रही है वज़ीराबाद जंक्शन पे कोयटा और पेशावर के दरमियान चलने वाली 39 अब जाफर एक्सप्रेस जिसकी लीड पर ZCU20 लोकोमोटिव लगा हुआ है। पहले ये अवाम एक्सप्रेस के पीछे पीछे होती थी लेकिन आज ये अवाम एक्सप्रेस के आगे है। इसकी लीड पर है ZCU26415। आज अवाम एक्सप्रेस तकरीबन 4.5 घंटे लेट है जबकि 39 अब जाफर एक्सप्रेस सिर्फ 1 से 1.5 घंटा लेट है। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो नए एक्शन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना भी ख्याल रखिए और अपनों का भी। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो दोस्तों पहले आपने देखी 39 अब जाफर एक्सप्रेस और अभी सिग्नल डाउन हुआ है 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस के लिए जो वज़ीराबाद जंक्शन पर आकर खड़ी हो चुकी है। तो वो कुछ ही देर में वज़ीराबाद जंक्शन से डिपार्चर करेगी और उसको यहाँ से कैप्चर करेंगे। 39 अब के बाद पेशे खिदमत है 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस। उसके लिए सिग्नल डाउन हो चुका है वज़ीराबाद जंक्शन के
आउटर का। बेसिकली ये सिग्नल गेट सिग्नल है, जो कि आगे वाक़या है एक गेट, उसके लिए है ये सिग्नल। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस का डिपार्चर हो चुका है वज़ीराबाद जंक्शन से, और इसकी लीड पर भी ZCU20 लोकोमोटिव है। मुझे लगता है इन दोनों ट्रेन का क्रॉस शायद खड़ीपुर बंद या गुजरात रेलवे स्टेशन पर हुआ है। वैसे गुजरात रेलवे स्टेशन पर हुआ है इनका दोनों का क्रॉस। इसकी लीड पर भी ZCU20 लोकोमोटिव है। नंबर देखते हैं जब वो करीब से गुजरता है ZCU20। तो इसकी लीड पर है ZCU20 6403। वैसे 13 अब अवाम एक्सप्रेस भी गुजरावाड़ा रेलवे स्टेशन पर पहुंच चुकी है। अब देखते हैं इन दोनों ट्रेन का क्रॉस कहां पर होता है। गखड़ मंडी पर होगा होपफुली इन दोनों ट्रेन का क्रॉस। अगर अवाम एक्सप्रेस की वीडियो मिल गई तो वो भी इसमें शामिल कर दूंगा। अगर ना मिली तो फिर यही वीडियो है आज 39 अप और 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस की।